आंटी अच्छा क्या तब सद गया मेरी गज के ऊपर कहीं डाले हाँ ये क्या हो गया क्या हो गया इनमें गज भी नहीं पड़ी ये इसको उठा के ऊपर रखूंगे आंटी ये मेरी सब गज है मेरी गज के ऊपर नहीं डालना इधर मेरी गज सीधे नहीं बढ़ती पूरी थोड़ा आ जाती मेरी गज देखो कितना मैं ऊपर डाल देती आंटी ये क्या है नहीं है आंटी देख लिया ना कितना गज में ऊपर उठा के दे मेरे भी बोले आंटी दूसरा भी दे ये भाई ये नहीं ये वाला हाँ ये वाली भी ले लो ये वाली भी ले लो और गच नहीं है आंटी वो छुदू है छुदा वाली भला वाली आंटी मेरे पापा है ना बोली तू जीरा जाना एक गच लेके आंटी मेरे पापा बोली तू जीरा जाना इतना गच और इतना गच लेके जाना तो इधर